5 तुलसी के पत्तों को पीस लें या उनका रस निकालें। इसमें 1 चुटकी काली मिर्च पाउडर और 1 चम्मच शहद मिलाएं। इस मिश्रण को सुबह और शाम धीरे धीरे चाट कर खाएं। इससे आपको बार बार आने वाली छींक में राहत मिलेगी। आपकी नाक की जलन और एलर्जी कम होगी और सर्दी जुकाम के लक्षण भी घटेंगे। इससे आपकी इम्यूनिटी को मजबूती मिलेगी।